हेलो जी, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल सोनीज होम किचन में। और आज की जो रेसिपी मैं आप सभी के लिए लेके आई हूँ वो काफ़ी इंटरेस्टिंग है, क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है और इस बदलते मौसम में हम सभी को काफ़ी बार कफ एंड कोल्ड की समस्या बार बार होती है। तो जो आज की रेमेडी है मेरी वो इसी से रिलेटेड है। और अगर आपको मेरी ये रेमेडी या ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर कीजिएगा। और बेल आइकन के बटन को दबाना तो बिल्कुल भी मत भूलिएगा, क्योंकि उसको दबाने से आपको मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन समय समय पे मिलते रहेंगे। तो चलिए ज़्यादा समय बर्बाद नहीं करते और देखते हैं ये रेमेडी बनती कैसे है। तो चलिए जी, देख लेते हैं कि हमारा इम्यूनिटी बूस्टर ड्रिंक जो हमें कफ एंड कोल्ड से बचाएगा और हमें दवाइयाँ भी खानी नहीं पड़ेंगी, वो बनता कैसे है। इसके लिए मेरे पास पहले से गर्म पानी है। ये 1 गिलास पानी ले लूँगी मैं इसमें। और सिंपल इंग्रेडिएंट्स हैं इसके, कुछ ज़्यादा तामझाम नहीं है। ये 8 से 10 तुलसी के पत्ते हैं। ये इतना कच्ची हल्दी का टुकड़ा मैंने कद्दूकस कर लिया है। और इतना ही ये जिंजर है, इसे भी कद्दूकस कर लिया है मैंने। और ये हाफ स्पून सौंफ है मेरे पास, मोटे सौंफ। और 4 से 5 लौंग हैं, 4 से 5 काली मिर्च हैं ये मोटी। और ये 1 बड़ी इलायची है। और ये मुलेठी है जिसे मैंने क्रश कर लिया है थोड़ा सा। ये इजीली किसी भी पंसारी की शॉप पे आपको मिल जाएगी। तो बस ये गर्म पानी मेरे पास, इसमें मैं ये अदरक डाल देती हूँ। और ये गई मेरी इसमें कच्ची हल्दी, ये तुलसी के पत्ते, और ये मेरी काली मोटी इलायची, लौंग, मुलेठी और ये सौंफ। बस अब इन सब चीज़ों को हम कर देंगे मिक्स मिक्स मिक्स। सुबह मॉर्निंग में इसे हल्का गरम करके छान के लेंगे हम। 1 चम्मच शहद ऐड करेंगे मॉर्निंग में इसमें। और देखिएगा आपकी सर्दी, खांसी, ज़ुकाम सब कुछ कैसे छूमंतर हो जाता है। मेरी फैमिली में मेरे बच्चों को जब भी कुछ ऐसी प्रॉब्लम होती है तो मैं यही रेमेडी उन्हें देना पसंद करती हूँ, और उन्हें बहुत अच्छा रिज़ल्ट भी मिलता है इस रेमेडी से। तो आप भी प्लीज़ इसे ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको क्या बेनिफिट्स हुए इससे। देखा आपने कितने कम इंग्रेडिएंट्स के साथ ये रेसिपी तैयार हो गई। और बिलीव मी कि आपको बहुत ज़्यादा आराम देगी आपके कफ एंड कोल्ड में। तो आप इसे प्लीज़ एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। बेस्ट रिजल्ट के लिए आप इसे 3 दिन लगातार लें। और 10 साल से लेके 50-60 साल की उम्र के बुजुर्ग भी इसे ले सकते हैं। ऐसा कुछ भी इसमें नहीं है जो अननेचुरल हो, सारी नेचुरल चीज़ें इसमें डली हैं। और आप इसे प्लीज़ एक बार ही ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तो चलिए चलती हूँ, जल्द मिलूंगी आपसे अपनी दूसरी वीडियो में कुछ नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, अपने आसपास सफाई बनाई रखिए। जय माता दी।